बसमिल उर्दू अमिला का लेक्चर है कुछ वर्ड्स हम लोगों ने लिखने हैं वो वर्ड्स हैं जिनको लिखने में मसाइल पेश आते हैं ओके जी हमारा आज का पहला वर्ड है नतीजा रिजल्ट ठीक है तो ये नतीजा कैसे लिखा जाएगा ज़रा इसको देखते हैं तो देखें जी अब देखिए इसको गलत कैसे लोग लिखते हैं इसको गलत इस तरीके से लोग लिख देते हैं कि सर ये नून है ये ते है ये ये है ये जीम है और ये हे है ठीक है अब यहां पर भी क्या करते हैं लोग शोषणी नहीं बनाते देखें ये एक ये दो ये तीन सीन का जोड़ बन, बना पड़ा है तो अब नतीजा लिखने का ये तरीका सही नहीं है तो फिर नतीजा कैसे लिखा जाना चाहिए नतीजा ऐसे लिखा जाना चाहिए कि नीन नून का शोशा ये ते ये जीम और ये है नतीजा आई बात समझ की नहीं समझ आई बड़ी सिंपल सी कहानी है कैसे शोशा है शुष्य के बाद आप लोगों ने क्या किया आपने यहां से एक मद वाला जोड़ लगाया यहां से जीम की शक्ल लगाई और ये लगा दिया ये हमारे पास क्या वर्ड है नतीजा अच्छा जी अगला हमारे पास वर्ड है बैल बे ये और ये लाम ये बैल है देखें। उर्दू लिखाई में बुरी कब लगती है लिखाई अगर आप ये यह यहाँ से बे लगाएं और इसी के बराबर आप ये लगा दें और ये कर दें और यहाँ से ये यह कर दें ये हिस्सा तो ठीक है लेकिन इस हिस्से में देखें ना क्या है कि ये बिल्कुल सीधे आ रहे हैं बस इस अब इस तो ही यही काम करें लेकिन सिर्फ क्या करें बे ऊपर लगाएं ये कैसा नीचे लगा दें बस इतना सा काम किया हम लोगों ने और यहाँ से आप लोग क्या कर दें ये लाम की शक्ल लगा दें तो ये हमारे पास क्या बन गया बैल बन गया ठीक है लाम किस तरह बनाए अगर मैं नून बनाना आता हो तो हम लोग लाम बना सकते हैं नून किस तरह बनाते हैं नून इस तरह बनाते हैं कि आपने तीन हिस्सों में नून बनाना सीखना है कि ये दो लाइनें इसके मिड के यहाँ से स्टार्ट करें देखिए ये देखें ये एक सीधी लाइन दूसरे हिस्से में यहाँ से आपने क्या करना है ये आपने तिरछी लाइन और यहाँ से आपने क्या करनी है ये गुलाई देनी है ये आपके पास देखें नून है और देखें इसमें यह हिस्सा ऊपर है ये हिस्सा नीचे और ये मुकम्मल गोल नहीं आ रहा ठीक है ना एक किस्म का बैजा बन रहा है मतलब देखें इस हिस्से में भी कोई कर्व नहीं है इस हिस्से में भी कोई कर्व नहीं है यहां से आगे आपकी आके क्या आ रही है कर्व शुरू हो रही है ठीक हो गया यह नून है दोबारा देखें किस तरह नून बनेगा सीधी लाइन टेढ़ी लाइन और गुलाई सीधी लाइन टेढ़ी लाइन और गुलाई ये आपके पास ये नून है ये ऐसा ऊपर है ये ऐसा नीचे है और अगर आपको नून बनाना आ जाए तो आपके आधे हरूफा जी ठीक हो जाते हैं जिस तरह देखें सर ये नून बनाया सीधी लाइन टेढ़ी लाइन और ये गुलाई अगर सर इसकी शुरू में मैं ये लगा दूँ ये क्या बन गया सीन बन गया ठीक है ये देखें ये नून है सीधी लाइन टेढ़ी लाइन गुलाई और इस कैसे में ये शुरू में स्वाद की आंख लगा दूँ ये क्या बन गया पूरे का पूरा स्वाद बन गया ये कैसे है देखें ये स्वाद है ना सीधी लाइन टेढ़ी लाइन और गुलाई ठीक अगर ये ही मुझे नून बनाना आ जाएगा ये सीधी लाइन ये टेढ़ी लाइन और ये गुलाई और इसके ऊपर मैं क्या कर दू अलिफ लगा दू यही मेरा क्या बन जाएगा लाम बन जाएगा देखें कैसे ये सीधी लाइन ये टेढ़ी लाइन ये गुलाई इसके ऊपर क्या लग गया मेरा अलिफ लग जाए तो ये वाला हिस्सा इसके साथ टिक जाए यानी कि ये अलिफ है यहाँ से सीधी लाइन की ये टेढ़ी और ये गुलाई की तो ये मेरे पास क्या बन गया लाम बन गया ठीक है कि नहीं ठीक और यही जो नून है उसमें से ये वाला ये देखा ये नून तीन इसमें बताया यही जो नून है आप इस नून का ये वाला हिस्सा उड़ा दें और इसके शुरू में ये वाला सिरा लगा दें और बाकी टेढ़ी लाइन और गुलाई कर दें तो ये आपके पास छोटी ये भी बन जाएगी तो ये नून जो है ये आपके बहुत सारे अल्फाज को बनाने में इस्तेमाल होता है ठीक है तो हम खैर वर्ड क्या लिख रहे थे हम लोग वर्ड लिख रहे थे बैल ठीक हो गया तो अब देखें बैल में कोई शोशे वगैरह नहीं आना इसको अब यूं करके और यूँ बना देंगे ना ये शोशे बनाना शुरू कर देंगे ज़रूरत नहीं है इसकी ये देखें ये बे का ऐसा और ये नीचे उससे नीचे करके काम बन गया ना हमारा तो ये वर्ड मेरे पास क्या है बैल बन एक ये ऐसा ऊपर ये नीचे ये फिर नीचे ठीक है हां अगर यहीं पर हमारे पास एक वर्ड होता पीपल पीपल का दरख्त तो फिर देखें फिर हम लोग क्या करते फिर हम लोग ये ना करते कि ये पे ये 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 पे और इसके साथ ये जोड़ और ये लाम इस तरह करके फिर हम लोग काम ना करते फिर गलत हो जाता क्यों दोबारा सर यहां पर किस चीज का गुमान होना शुरू हो गया सीन का गुमान होना शुरू हो गया तो इस तरीके से पीपल नहीं लिखा जाएगा फिर पीपल के लिए क्या करेंगे ये पहले पे का आप लोग क्या बनाए शोशा ठीक हो गया यहां से ये और ये फिर पे और ये पे पा वाला जोड़ क्योंकि लाम का जोड़ जब भी आ जाए तो वो कौन सा जोड़ बनता है अलिफ वाला जोड़ बनता है और इसके साथ आप क्या कर दें यहां पर लाम लगा दें तो देखिए किस तरह लिखा जाएगा हमारे पास पीपल के सर कैसे करेंगे ये पे का शोशा ये ये और ये पे यानी कि एक मद वाला जोड़ लग गया ठीक हो गया और यहां से हम लोग क्या कर लेंगे लॉन्ग शक्ल लगा लेंगे तो ये हमारे पास पीपल बन जाएगा शोर शोर दंदाने में फर्क बताया अभी देखें मैं सारी यही बहस की है कि उर्दू लिखाई नीचे से ऊपर होती है ये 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 उर्दू लिखाई होती है अगर, आ, अगर आप अगर आपसे ना देखें असल में तो हम कहते हैं कि ये सांप बनाना आए अगर सांप नहीं बनाना आ रहा लेट्स सपोज सीन लिखना है ना तो आपसे इस तरह अगर नहीं हो पा रहा तो इसको हम आसान हल्के आप बताते हैं बच्चों को कि हम कहते हैं भैया जी आप एक काम करें ये देखें ये ये हाफ कर्व लगाएं फिर ये हाफ कर्व लगाएं और ये कर लें देख नहीं ये, ये ये इनको बस मिलाते जाएं तो बन जाएंगे दंदाना क्या होता है कि सर ये पहला ऊपर है फिर नीचे है फिर नीचे है जब चार पांच दंदाने हमारे पास इकट्ठे हो जाते हैं तो हम उससे बचने के लिए फिर क्या कर लेते हैं बीच में शोषा बना लेते हैं या सीन की शक्ल आ रही तो उससे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं शोषा बना लेते हैं या बाजा तरीके से दो चश्मी है, शोशा बनाती है। शोशा दंदाने में फर्क क्या होगा ऊपर ये ये चला जाएगा दूसरा हिस्सा है और ये ऊपर है इसकी टिपिकल एग्जाम्पल है जोड़ नहीं होता इसने ये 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 शोशा बना दिया है ठीक हो गया जी इस तरह एक और वर्ड हो सकता है वहां पर भी शोषा बनना चाहिए नहीं बनाते लोग वो वर्ड है पेंसिल अब देखिए पेंसिल कैसे लिखना चाहिए पे ये और ये शोशा फिर इसके बाद हमने क्या करना है ये सीन लाम सल का जोड़ बनाना है ये हमारे पास वर्ड क्या होगा पेंसिल ठीक है अगर आप इसको सारे के सारे को धंधा ना बना के लिख देंगे पे ये नून और ये सीन और ये लाम अब ये पता नहीं क्या है इतने सारे मार लिए क्या हो जाएंगे मुश्किल हो जाएंगे खैर आज कल तो लोग इस तकल्लफ में नहीं पढ़ते ज्यादा खराबी क्या करते हैं बच्चे ज्यादा खराबी करते हैं सारा ही शोशा बनाएंगे ए पे है ए ये है ए नून है ए सीन है एस है और ये लाम है अब ये क्या है ये तबाही है बेड़ा गर्क हुआ पड़ा ठीक है, है? तो इस इन चीजों से बचना है बिल्कुल भी सही शोश धंदाने की बहस तो तब आए ना कि जिस वक्त हमें यह पता हो कि यार शोशे हर जगह नहीं बनाने हर जगह ही शोशे बनाए जा रहे होते हैं फिर लिखाई खाक ठीक होनी है फिर नहीं ठीक होनी तो इन चीजों को जरा देखें और दूसरा इस चीज को जेन में रख लें कि उर्दू लिखाई की डायरेक्शन इस शक्ल में जानी है ठीक हो गया जी अगला वर्ड देखते हैं जी हम लोग वो हमारे पास है जी खेतों वर्ड क्या है जी हमारे पास हम लोगों ने लिखना है जी खेत खेतों वर्ड लिखना है खेत की जम होती है खेतों तो देखें जी अब यहाँ पर भी शोशा बनता है लोग नहीं बनाते ये देखें ये तो होगी दो चश्मी है ठीक है अब इसके साथ क्या आनी चाहिए यहाँ पर छोटी ये का एक दंदा आना चाहिए एक ते का दंदा आना चाहिए फिर इसका ते और वाव का जोड़ भी जहाँ भी शो हो होना चाहिए तो एक दो तीन तो किस चीज़ की शकल बनने का डर है हमें सर हमें हमें डर है कि शक्ल किस चीज़ की बन जाएगी सीन की बन जाएगी तो जहाँ हमें सीन की शक्ल का डर होता है फिर वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं सर जी वहाँ पर हम लोग दंदाना शरीफ हटा देते हैं और शोशा शरीफ बना लेते हैं तो ज़रा देखिए खेतों कैसे लिखा जाएगा काफ और हे का हमारे पास जोड़ है तो देखें ये काफ़ और इसको तिरछा करें और ये दो चश्मी हे लगा दें ठीक हो गया जी ये हमने दो चश्मी है वाले जो डिटेल लेक्चर दिए उसमें आ चुका है अब यहाँ से आप लोग क्या कर दें ये शोषा बनाएं फिर यहाँ से ये मद वाला जोड़ बनाएं और ये वाव लगा दें देखें ये एक पूरी की पूरी मद लगी पड़ी है और इससे क्या लग गया है वाओ लग गया तो ये हमारे पास वर्ड क्या बन गया खेतों ठीक है दोबारा देखें काफ इसको तिरछा किया दो चश्मी है बनाई इसका शोशा बनाया और ये देखें जी ये हमारे पास क्या बन गया खे तो ठीक है अगर मैं ऐसे ना करूं और मैं यूं कर दूं काफ़ यहां से ये यहां से ते और यहां से वाओ तो ये देखें ये एक ये दो ये तीन ये सीन की शक्ल बन गई है हमने सीन से बचना सीन ना और शक्ल सीन की बन रही हो फिर उससे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं जी हम लोग शोशा शरीफ बनाते हैं तो इस तरीके से हमने क्या किया शोशा बनाकर खेतों लिख दिया ठीक है अगला वर्ड देखें इस तरह वर्ड होता है रखें तो रखें वर्ड भी ऐसे ही लिखा जाएगा तो देखेंगे जा रखें कैसे लिखा जाएगा ये रे है ये काफ को चर्चा किया ये हे ये शोशा ये और ये नून गुना ये वर्ड क्या लिखते हैं आप रखें लिख लें एक नाम है उस नाम की फरमाइश भी आई है और उस नाम को लिखने में गलती भी है वो नाम है जी हबीब ठीक है जी अब हब, अभी हम लोग गलत लिखते हैं हम लोग कैसे कहते हैं सर ये हे ये बे ये ये और ये फिर ये ये गलती हुई पड़ी होती है या क्या करेंगे सर ये हे है ये बे है फिर ये ये है फिर ये जोड़ है और ये ऐसे करेंगे अब ये देखें ये हसब ये वो इस किस्म का वर्ड बना पड़ा है तो इसमें भी यहां पर भी क्या आना चाहिए शोशा आना चाहिए और लोग शोशा नहीं बनाते इसका प्रॉपर तरीका कार किया सर ये हे और ये शोशा देखिए ऊपर ले गए ना शोशा फिर क्या करेंगे ये बे और ये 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 मध वाला जो, जो जोड़ा ये इसको शायद करेगा और इसके साथ क्या ऐड आ जाएगा बे का खानदान ऐड हो जाएगा तो जरा देखें दोबारा देखें कैसे है सर ये एक हे वाला हिस्सा इसमें एक ये मध वाला हिस्सा इस तरह करके और इसके साथ आपने क्या ऐड करना है ये बे का खानदान ऐड करना है तो देखें जी नाम हम लोग क्या लिखने लगे हैं जी हम लोग नाम लिखने लगे हैं हबीब तो देखें हबीब कैसे लिखा जाएगा ए ये बे ये ये और ये फिर इसका ये वाला एक किस्म का मद वाला जोड़िए देखें ये एक मदा बन गई है ये नाम है जी हबीब इस तरह एक नाम होता है खुबैब ठीक है तो वो भी सेम है सिर्फ बस नुकते आगे पीछे करने हैं ये शोशा बनाया ये वाला जोड़ लगाया और ये बे लगा दिया अब ये हमारे पास क्या है? या हबीब। ये नाम किस तरीके से लिखे जाते हैं ठीक हो गया अच्छा जी एक वर्ड पहले बताया था लेकिन बार बार फरमाइश आ रही है सर मंडे ट्यूसडे के दिन होते हैं मंडे उसको उर्दू बोलते हैं पीर पीर कैसे लिखा जाएगा पीर हो गया तीर हो गया थोड़ी सी तरह ध्यान से तवज्जो से बात समझिएगा कि मसला क्या बनता है देखिए बे के खानदान और रे के खानदान का जरा जोड़ चेक करें कि बे के खानदान और रे के खानदान का जोड़ किस तरीके से निकलेगा तो देखिए सर ये ऐसे निकलेगा कि सर ये बे है और ये रे है इसका जोड़ कैसे बनता है सर ये बे रे बर का जोड़ सर आप एक रे लगाएं और इसके साथ ये दूसरी रे लगा दें मतलब एक रे ऊपर और एक रे नीचे ये हमारे पास क्या है बे रे बर का जोड़ है एक बात क्लियर हो गई रे क्या यहां पर ये पूरी वाली रे आ रही है इसका रे टिक रही है समझ नहीं है बात सही हो गया अच्छा एक होता है सीन और रे का जोड़ कि यार ये सीन और ये रे ठीक है अब देखिए ये सीन और रे का जोड़ है अब अमूमी तौर पर यह कर लिया जाता है कि ये पे ये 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 देखें ये बैर या पीर या तीर या तेज ऐसे लिख दिया जाता है ये सीन रे सर वाला जोड़ है मैं दोबारा बता रहा हूं बच्चे पेपर में ऐसा लिखते हैं चलेगा कोई मसला नहीं है हम सिर्फ वैसे बहस बरा बहस कर रहे हैं ठीक है तो जरा इसको देखें कहां पर कहीं यहीं पर ही देख लेते हैं चले इसको ही। अब जरा देखें अब मैंने बताया आपको एक रे की शक्ल आखिर भी होती है कि यहां पर रे का पूरे पूरा क्या हो पाउंड के जबकि इसके मुकाबले में एक रे की शक्ल कौन सी होती है इसको ये वाली रे बोलते हैं

और आगे सीन ये बेसिन बस है ये आधी शक्ल लगाएं और इसके आगे आप बजाय ये पाओ वाली रे लगाने के आप क्या कर स्लाइड वाली रे लगा दे समझ ये दो हिस्सों को मतलब देखें एक ये और यहां से ये एक ये इसको लंबा लेके आए और यहां से स्लाइड वाली रे लगा दे अब ये अब टेक्निकली क्या है ये पीर है देखें जब हम कट मार्कर से लिख रहे होंगे ना तो उस वक्त क्या होता है जब देखें ये हिस्सा और यहाँ पे मार्कर की पूरी कमर टिक के आएगी, तो ये ऐसा चौड़ा बन जाएगा और यहां से हम लोग क्या कर लेंगे स्लाइड वाली रे लगा देंगे, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, पीर बन जाएगा या तीर बन जाएगा या तेज बन जाएगा या पेड़ बन जाएगा वगैरह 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 ठीक है कोई कहानी समझ आई सिंपल बे के खानदान और रे के खानदान का जोड़ हो तो उस सूरत में हम लोग क्या करते हैं उस सूरत में ये एक रे ये दूसरी रे ये एक रे ये दूसरी रे ठीक है और एक हमारे पास रे की शक्ल कौन सी होती है स्लाइड वाली रे की शक्ल होती है अब हम लोगों ने सिर्फ क्या काम करना है कि हमने सर ये ये बनाया और यहां से हम लोगों ने स्लाइड वाली रे लगा दी तो ये हमारे पास क्या बन गया पीर या पीज या पीजा या तीर को बात समझ आई लेकिन अगर नहीं हो रहा इस तरह भी काम चला लें तो कौन सामने खताती के पेपर देना है हम लोगों ने उर्दू का पेपर देना है हमारा काम चलेगा ठीक हो गया उम्मीद है कुछ ना कुछ बातें पढ़ी पड़ी होंगी इनको लिखें प्रैक्टिस करें प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो मुझे लिखने आएंगे आपको लिखने नहीं आएंगे ठीक हो गया जी अल्लाह हाफिज़